ये है पाकिस्तान का हैवान खान बाबा, जिसके सामने सब चाय कम पानी ज्यादा है। खान बाबा से टक्कर के लिए इस धरती में किसी ने पैदा नहीं लिया। खान बाबा को देखकर बब्बर शेर भी गीदड़ की तरह दुबक कर निकल लेता है। और ये है इंडिया का भूखा पतला रामू काका। जब रामू काका को खान बाबा देखता है तो बहुत हंसने लगता है। तभी रामू काका को बहुत गुस्सा आ जाता है, लेकिन कमजोर शरीर के कारण चुपचाप घर आ जाता है। फिर खान बाबा का हंसना रामू काका को बार बार परेशान करता है। फिर रामू काका रोज एक केला खाकर देसी जिम में बॉडी बनाने के लिए डंबल उठाने लगता है। कुछ ही दिनों में धीरे धीरे रामू काका पहाड़ जैसा शरीर बना लेता है। और तभी खान बाबा को पंजेबाजी के लिए इन्वाइट करता है। पंजेबाजी शुरू हो जाती है और दोनों जोरों शोरों से अपना पूरा शरीर का ताकत लगा देते हैं। तभी पाकिस्तान के लोग कहते हैं हमारा खान बाबा जीतेगा, तो इंडिया के लोग कहते हैं